रजही कैंप स्थित रेलवे सुरक्षा विशेष बल द्वितीय वाहिनी परिसर में एक चैलेंज क्षमता का एडवांस वेपन ट्रेनिंग सिम्युलेटर की स्थापना की गई, जिसका उद्घाटन पूर्वोत्तर रेलवे के महाप्रबंधक विनय कुमार त्रिपाठी ने फीता काट कर किया। इस ट्रेनिंग सिम्युलेटर के स्थापना से रेलवे सुरक्षा बल के जवानों को आधुनिक हथियारों के हैंडलिंग और उनके प्रशिक्षण में सहायक सिद्ध होगा। वाहिनी के कमांड अधिकारी अंजू चौधरी के अनुसार इस वेपन ट्रेनिंग सिम्युलेटर को सिस्टम से जवानों के हैंडलिंग, एमिंग एवं ट्रिगर ऑपरेशन में व्यापक सुधार होने की संभावना है। यह सिस्टम विभिन्न प्रकार के टारगेट तथा टेक्निकल फायरिंग की सुविधा से युक्त है। इससे जवानों की फायरिंग क्षमता बढ़ेगी तथा वास्तविक चांदमारी पर निर्भरता कम होगी। कार्यक्रम के पूर्व पहुंचे रेलवे के महाप्रबंधक का स्वागत गार्ड ऑफ ऑनर प्रस्तुत कर किया गया। इस मौके पर वृक्षारोपण का भी आयोजन किया गया। इस अवसर पर प्रधान मुख्य सुरक्षा आयुक्त रेलवे सुरक्षा बल पूर्वोत्तर रेलवे अतुल कुमार श्रीवास्तव, मुख्य सुरक्षा आयुक्त रफीक अहमद, सैन्य सुरक्षा वाहिनी उग्रसेन सिंह, प्रशिक्षण केंद्र के प्रधानाचार्य हरिशंकर द्विवेदी सहित अन्य अधिकारी मौजूद रहे। इस संबंध में गोरखपुर न्यूज से बात करते हुए पूर्वोत्तर रेलवे के महाप्रबंधक विनय कुमार त्रिपाठी ने कहा, स्वागत है सर। इस सर हमारे बटालियन ये तो पहले भी तो होता था, पुरानी सम्मान गार्ड बाजू सर। आपके निरीक्षण को तैयार है। मनगढ़ फाइल में दाहिने चलेगा, मनगढ़ फाइल से पुनराते तेजंभव फलचारु अक्षरम उमासुतम सौग विनाशकारकम नमामि विघ्नेश्वर पाद पंकजम ओम गणपते नमः। अरे आइए आइए सिलेंडर सर यहाँ पे आइए। अरे और आइए प्लीज कम प्लीज कम। तुम देवी जामने भूतासी जय सुरक्षते देवी कालरात्रि नमस्ते भद्रम करणे वे सुनुयाम देवा भद्रम यदा पुत्रा सुभजत पितरो ये सब इंजीनियर है मास्क का दिस इज सिमिलर पर्सन है transfer advanced weapon simulator. It is a special indoor firearms training simulator which is a piece of recruit soldiers and even commanders. Very important is a polling system, but it can be extended even other links, at least 10 fires can firearms weapons like AK-47, pistol, dog, MP5, and can fire in all three positions like standing, kneeling, and lying. This system consists of various exercises like grouping, tank, snob shot, and also scenario-based exercise. And after completion of every exercise, which helps the trainees to get even better. And he also supports the instructor to identify the mistakes of the fire and he can rectify it. And it can be stored easily and he can have the printout after every exercise. And that you can operate easily. And for every weapon, they are giving the CO2 filled magazines and also from ILU. This is the ILU, integrated laser unit. The laser pulse can go in form of the bullet. And because
original weapon can have the recoil. For this effect, we are giving the secretion. Or you keep on filling it. Yes, sir. Keep on. Just like for every magazine, for every fire in outside, they have to. Yes, the setting is same. The thing is to fill, that's all, sir. No, that is all right. Yes, sir. After firing, he will take and he will submit to the board. So he will have the realistic feel that he can. This system improves him very much, sir. He is a recruit. He definitely feels burden and also fear of firing and little knowledge I have. Okay. I think that if you are using it, this is to be kept somewhere. Yes, sir. At fixed place. Yes, not, yes, sir. Not everywhere you can keep it. No, sir, fixed place. So if I am doing something wrong, then the coordinates must be getting measured. No? Yes, sir. The coordinates will measure by this one, sir. You will go the 20 shots, but more than 20. You can get the same here, sir. Yeah. There is a second arc, there is a first one. You have the first one, you have to fire two shots on the bullet. This is the one type of zeroing exercise. After this, the system will calculate how he is holding, how he is aiming, and how he is taken. Just touch one time, please. Okay, sir. Master. It was initially manned by only defense officers. Air Force के issues, army के, तो उन्होंने वो culture जो है बुरा सर, वो इसका इसलिए हम ऐसे और combatized. अच्छा है ना, अगर सब कुछ ना हो तो यहाँ पे कैसे? जी सर, नहीं रह पाएंगे. जी सर. कोई रहेगा ही नहीं. जो सर डिफिकल्ट एरिया होता है वहाँ रेलवे फेसिंग एक्सट्रीम प्रॉब्लम वहाँ पे आते हैं तो जरूर जरूर पे रखेंगे. हाँ 52 पेपर इतना खराब हो गया कि नहीं लिख सकते. ये येलो हो गया ना. हाँ Thank you.
बाईस है सर। ये सिमुलेटर है, फायरिंग आर्म फायरिंग सिमुलेटर है। इस पर जो आरपीएफ के लोग हैं, आरपीएसएफ के लोग हैं, उनकी ट्रेनिंग होगी, उनकी फायरिंग प्रैक्टिस होगी और उससे और परफेक्शन जनरेट होगा, उन लोगों की एफिशिएंसी बढ़ेगी। इट विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर देम।